खांसी में तुरंत लाभ के लिए मैं आपको 4 चीज़ें बता रही हूँ, उसमें से कोई भी एक उपाय करके आप खांसी को तुरंत ठीक कर सकते हैं। पहला उपाय है कच्ची हल्दी का रस पिएं। बच्चों के लिए आधे चम्मच से भी आधा चम्मच और बड़ों के लिए 1 चम्मच। दूसरा उपाय है अदरक का छोटा सा टुकड़ा चूसें। तीसरा उपाय है 2 से 3 काली मिर्च चूसें अथवा काली मिर्च चबाकर गुनगुना पानी पिएं। चौथा उपाय है अत्यधिक खांसी में एक एक चम्मच अदरक व नागरबेल, जिसे पान के पत्ते कहते हैं, के गुनगुने रस में थोड़ा सा पुराना गुड़ या शहद मिलाकर पीना अति उत्तम है।